दीपू जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। दीपू जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। दीपू जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। दीपू जी, आपको रिंगटोन पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके प्यारा सा कमेंट कीजिएगा। थैंक यू।